हाँ जी बच्चों, पहले हमने की थी शरीर के अंगों के नाम वाली क्रिया। आपको समझ में आई थी? उसके बाद हमने किए थे 5 सेंस ऑर्गन्स, हमारी 5 ज्ञान इंद्रियां। उसके बारे में भी आपको पता चल गया? आज हम क्रिया करेंगे। अब ये देखो, शरीर की सफाई के संबंधित सुकुमार, शरीर की सफाई के संबंधित फ्लैश कार्ड है। ये क्या है? शरीर की सफाई के संबंधित। ध्यान से देखो बच्चे, किधर बैठती हूँ, इधर आ जाओ। ये है बच्चे शरीर की सफाई से संबंधित फ्लैश कार्ड। आज मैं आपको बताऊंगी कि हमारे पूरे शरीर की हम सफाई कैसे करते हैं। जैसे आप बाल बनाकर आते हो ना, बोलो हाँ जी मैम। बाल किससे बनाते हैं? कॉम्ब से, इसके जैसे कंघी से। देखो इसके जैसे कॉम्ब कंघी से बनाते हैं ना। और बालों में क्या लगाते हैं? तेल। क्या लगाते हैं? बालों को हम धोते भी हैं। ये हमारे जो बाल होते हैं ना, इसको हम वॉश किससे करते हैं? शैम्पू से। किससे? कौन कौन से बच्चे अपने रोज हैंड वॉश करके आते हैं? करके आते हो? वेरी गुड। कौन कौन सा बच्चा नहा कर आता है? वेरी गुड। नहाने से क्या होता है? हमारा पूरा शरीर साफ हो जाता है। क्या हो जाता है? बाथिंग करते हैं, ऐसे करके बाथिंग। ओके, बाथिंग करते समय आप क्या यूज करते हो? सोप, साबुन। क्या यूज करते हो? सभी बच्चे साबुन लगाकर नहाते हो? ओके, आप बताना बच्चे। हम अपने शरीर को किससे वाइप करते हैं? टॉवल से। किससे वाइप करते हैं? टॉवल से। अगर हमारे हाथ गंदे हैं, जब हम साबुन से धोकर आते हैं, तो फिर किससे साफ करते हैं? टॉवल से। किससे? सभी के घर में है टॉवल? ओके, नेक्स्ट देखो, हैंड वॉश कहाँ करने जाते हैं? बोलो वॉश बेसिन। वॉश बेसिन, जिसे हम शैम्पू कहते हैं। क्या कहते हैं? जहाँ पर हम अपने हाथ धोते हैं। क्या धोते हैं? हाथ किससे धोते हैं? कई बार हम साबुन से भी धोते हैं, डेटॉल से भी धोते हैं। किससे? ओके ओके ओके। नेक्स्ट देखो, ये क्या है? ये क्या है? हमारे दांत। दांतों को साफ करने के लिए क्या यूज करते हैं? टूथब्रश। कौन कौन सा बच्चा रोज टूथब्रश करता है? कितनी बार करते हो? 1 टाइम या 2 टाइम? एक बार करते हो कि 2 बार? एक बार सुबह। ओके ओके। ये क्या है? कोलगेट। क्या है बच्चे? ब्रश के ऊपर हम ऐसे कोलगेट लगाते हैं, फिर हमारे दांतों को साफ करते हैं। दांतों को क्यों साफ करते हैं? क्योंकि जब हम खाना खाते हैं वो हमारे दांतों में फंस जाता है, इसीलिए हम उसे साफ करते हैं। अगर हम अपने दांत साफ नहीं करेंगे तो हमारे मुंह से क्या आएगी? बदबू आएगी। बच्चे क्या आएगी? अगर किसी के दांत पीले हो रहे हैं तो इसीलिए हो रहे हैं वो। अगर आपको सफेद दांत चाहिए तो रोज ब्रश करना चाहिए। कौन कौन सा बच्चा आज से रोज ब्रश करेगा? आई एम। सभी करोगे? ओके बच्चे, नेक्स्ट देखो, ये वाला बच्चा क्या कर रहा है? नहा रहा है, तो हम इसे क्या कहेंगे? बाथिंग। क्या कर रहा है सुकुमार? ये वाला बच्चा क्या कर रहा है? बाल बना रहा है। क्या कर रहा है? अपने बाल बना रहा है, जैसे आपकी मम्मी सुबह बनाती है ना। ओके, ये वाला बच्चा क्या कर रहा है? ब्रश कर रहा है। क्या कर रहा है? ब्रश। बोलो सभी, ब्रशिंग। ब्रशिंग। ये क्या कर रहा है? इसमें ये क्या यूज कर रहे हैं? साबुन। साबुन किसके लिए यूज करते हैं? हाथ धोने के लिए और नहाने के लिए। ये क्या है बच्चे? ये क्या है मनरीत?
समझ आ गया। आप सभी को समझ में आया हम अपने शरीर की सफाई कैसे करते हैं?